हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। तो स्वागत है आपका प्यारा चैनल डॉक्टर देसी उपचार में। पुरानी कैसी भी खांसी हो या सूखी खांसी हो, अब आपको परेशान नहीं करेगा। दोस्तों, खांसी जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी या साइनस इन्फेक्शन या ठंड के कारण हो सकती है। तो आइए अब देखते हैं कुछ तरीका। पहला तरीका, शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। आधा चम्मच शहद में एक छोटी इलायची पाउडर और कुछ बूंद नींबू के रस की बूंदें डालिए। इसे सिरप को दिन में 2 बार सेवन करें। आपको खांसी जुकाम से काफ़ी राहत मिलेगी। दूसरा तरीका, जितना हो सके गर्म पानी पिएं। आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आप सुधार महसूस करेंगे। और तीसरा तरीका, मसाले वाली चाय। 1 गिलास पानी लें और इसमें थोड़ी सी अदरक, 3 तुलसी पत्ते, काली मिर्च और चीनी के जगह गुड़ का इस्तेमाल करें और इससे दिन में 1 बार पी लें। जल्द आराम मिलेगा। चौथा तरीका, गर्म पानी और नमक से रात को गरारे ज़रूर करें। ये चारों तरीके 10 दिन तक ज़रूर आजमाएं। 100% खांसी ठीक होगा। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा वीडियो, प्लीज़ लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब करें। थैंक यू।